खांसी करो अभी, करो। दिन भर ऐसे ही करते रहते, सुबह शाम और नींद में कम होता है। एक बार सो गए तो सो गए। ऐसे हुआ है कभी नींद से उठा है? नींद से उठा, हाँ, जैसे घबराहट से हुई है तो नहीं, नींद से उठ गया और जोर जोर से खांस रहा है, ऐसे कभी जनरल नहीं होता ना? जनरली नहीं होता सर, लेकिन जैसे मॉर्निंग में उठाया जब मैंने अच्छे से सोया है, उठाया जैसे उठने के बाद थोड़ा सा हाँ करो। इसको जनरली क्या, जो मैं अभी चेस्ट किया तो चेस्ट तो पूरा क्लियर है, थ्रोट में भी कुछ नहीं है, लेकिन इसको जो ये जो आवाज़ कर रहे हैं ना, इसको हैबिट कफ कहा जाता है। जैसे ये जो कर रहे हैं ना, हैबिट है, वो कोई बीमारी नहीं है, इसको एक्सेस दवाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये चलते रहेगा जितना आप उसको ध्यान दोगे। ये क्यों कर रहे हो, क्यों कर रहे हो बोले, और करते रहेगा। इसको आप इग्नोर करो, समझ गए ना? करके देखो, समझ गए ना? ऐसे कोई खांसी नहीं थी, मैंने बताया कर लिया उसने, टिपिकल वैसे ही कर रहे हैं, उसे हैबिट कब कहा जाता है। ऐसे कोई दवाई नहीं देना, गर्म पानी पिलाइए बस। ठीक है जी, थैंक यू फॉर योर कोऑपरेशन। आप बिल्कुल बीमार नहीं हैं, हाँ? ठीक।